मेरे हस्बैंड इस दुनिया के बेस्ट हस्बैंड है। पता कैसे? इन्होंने मुझे हर चीज की आजादी दे रखी है। खाना बनाने की, कपड़े धोने की, बर्तन धोने की, सफाई करने की, हर चीज की आजादी दे रखी है। सब कुछ कर सकती हूँ मैं अपनी मर्जी से। और तो और, ये मेरी इतनी परवाह करते हैं ना कि जब भी ये बाहर से आते हैं ना तो सारी की सारी बातें अपने दोस्तों से कर लेते हैं। मैं थकी हुई होती हूँ ना घर में, तो मुझे डिस्टर्ब नहीं करते आके। मेरी शांति के लिए, मेरे मन के लिए ये बिल्कुल चुप रहते हैं, मुझसे कोई बात नहीं करते। आते हैं, अपना खाना खाते हैं, मोबाइल देखते हैं, सो जाते हैं। और बताओ, इन्हें मेरी हेल्थ की इतनी चिंता है ना कि कभी मुझे बाहर खाने लेके नहीं जाते, कोई रेस्टोरेंट कुछ भी कहीं भी बाहर नहीं लेके जाते। कहीं मेरी तबीयत खराब हो गई ना उल्टा सीधा खा के इस वजह से,